जी दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि नॉर्थ कोरिया में रोलर स्केटिंग करना एक फ़ैशन माना जाता है? इसलिए यहाँ का हर बच्चा रोलर स्केटिंग में एक्सपर्ट है। नॉर्थ कोरिया का मेट्रो स्टेशन इतना मजबूत है कि अगर कोई इस पर एटम बॉम्ब भी गिरा दे तो इसे नुकसान नहीं पहुँचेगा, क्योंकि ये स्टेशन ज़मीन में पूरे 96 मीटर गहराई में बनाया गया है, जहाँ पर सिर्फ 300 से 350 लोग ही सफ़र करते हैं। जी दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी इन्फॉर्मेशन? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।